أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. صدق اللہ العظیم. ترجمہ یہ ہے، اور تم لوگ بیویوں کو ان کے مہر خوش دلی سے دے دیا کرو، ہاں اگر وہ بیویاں خوش دلی سے چھوڑ دیں تم کو اس مہر میں سے کچھ، تو تم اس کو کھاؤ مزیدار خوشگوار سمجھ کر. تو یہ اور حکم عورتوں کے مہر کے متعلق آ گیا. پہلے خاص یتیم عورتوں کے بارے میں تھا، اب عمومی سب عورتوں کے بارے میں حکم آ گیا. تو چونکہ جاہلیت کے دور میں مختلف قسم کے ظلم ہوتے تھے، تو اس صورت میں خاص کر ان کیا ہے ظلموں کا حکم بتایا جا رہا ہے، ان ظلم کو اٹھایا جا رہا ہے کہ ایسے ظلم ختم کر دو. تو مہر کے متعلق عرب میں کئی قسم کے ظلم ہوتے تھے. ایک ظلم تو یہ تھا کہ مہر چونکہ عورت کا حق ہے، تو وہ بالکل اس کو نہیں دیتے تھے، عورت کو نہیں دیتے، بلکہ بجائے عورت کے، عورت کا جو ولی ہوتا تھا خاوند، مہر اسی کے سپرد کر دیتے تھے. جس کے آج کل بھی رواج ہے بعض علاقوں میں، خاص کر سرحد کے بعض علاقوں میں، کے پی کے علاقوں میں، وہ یہ ہے کہ عورتوں کو نکاح کر کے دے دیتے ہیں، لیکن مہر اس کے والد قبول کرتا ہے، یا جو اس عورت کا متولی ہوتا ہے وہی مہر لے لیتا ہے، اور وہی سب کچھ خود کھا جاتے ہیں، عورت کو سرے سے دیا ہی نہیں جاتا. دوسرے لفظوں میں گویا وہ بیچ دیتے ہیں. مشہور یہی ہے کہ یہ عورتیں بیچتے ہیں، پیسے سے رشتہ ملتا ہے، تو وہ مہر وہ خود کھا جاتے تھے. تو حق تو عورت کا ہے مہر، لیکن کھا جاتے اس کے پچھلے کنبے والے. ایک زیادتی یہ تھی. دوسرا ظلم یہ تھا کہ کبھی دینا بھی پڑ جائے تو بڑی ناگواری سے اور بالکل توان سمجھ کر دیتے تھے. ظاہر بات ہے ایسی حالت میں عورت کو لینا بڑا دشوار ہوتا تھا کہ یہ تنگی کے ساتھ دے رہا ہے، مصیبت کے ساتھ دے رہا ہے، اور بعض یہ سمجھتے تھے. ایک ظلم یہ بھی تھا کہ عورت کہتے بیوی میرے ہی قبضے میں ہونی، ٹھیک ہے، میرے پاس رہنے پہ یہ مجبور ہے، مخالفت میری نہیں کر سکے گی. اس لیے پھر وہ دباؤ شباؤ ڈالتے تھے، جی معاف کر دو، ہمیں معاف کر دو. تو دباؤ اس قسم کا ڈالا کہ بیوی مجبور ہو جائے گی کہ اگر میں معاف نہیں کرتی جی تو ظاہر ہے پھر میرے ساتھ یہ اچھے طریقے سے وقت نہیں گزارے گا، مجھے ہمیشہ تنگ کرے گا، میرے ساتھ اچھا نہیں رہے گا، ٹھیک ہے. تو وہ بیچاری پھر اسی دباؤ میں آ کر بس زبانی کہہ دیتی، چلو معاف کر دیا میں نے، مجبور ہو کر کہہ دیتی. تو اب وہ خامہ سمجھتا ہے دیکھو جی میں نے اسے معاف کرا لیا، بس بے فکر ہو جاتا کہ بس ادائیگی ہوگی، ضروری نہیں ہے، بس ختم ہو گیا. تو یہ ساری صورتیں جو تھیں عرب میں کیا ہے چلتی تھیں. تو قرآن پاک میں اسی ظلم کا انسداد کیا گیا، ٹھیک ہے، اور فرمایا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، کہ عورتوں کو ان کے مہر دے دو. صدقاتهن، صدقات صدقہ کی جمع ہے، یہ مہر کو بولتے ہیں، صداق بھی کہا جاتا ہے اور صدقہ بھی کہا جاتا ہے. آگے فرمایا نحلہ، نحلہ اصل میں خوشی سے دینے کو کہا جاتا ہے. ایک تو ہوتا ہے نا مطلقاً دینا، تو پہلے فرمایا آت النساء، عورتوں کو دے دو، کیا دے دو، ان کے مار نحلہ، یعنی خوشی کے ساتھ، دل کی خوشی کے ساتھ دے دو جی. تو مقصد یہ ہے کہ یہ نہیں ہے کوئی تاوان سمجھ کر دے دو، یا مثلا مجبور سمجھو اپنے آپ کو دے دو، جبر و استقرا وغیرہ کے ذریعے، نہیں نہیں، خوشی کے ساتھ ان کو دے دینا چاہیے. اب ظاہر بات ہے اس میں مخاطب کون لوگ ہیں جی، ایک تو عورتوں کے خاوند مخاطب ہیں، کہ جب خاوند نے ہی دینا ہے، اصل واجب اسی کے ذمہ ہے کہ وہ مہر کو ادا کرے، اس لیے اول مخاطب تو وہ ہیں. کہ شوہر کو اصل چاہیے کہ جن عورتوں سے اس نے نکاح کیا ہے نا، تو وہ خوش دلی کے ساتھ، رغبت کے ساتھ جی وہ خود آپ ادا کر دے. لیکن اگر کوئی صورت ایسی پیش آ گئی جی کہ
उन्होंने लड़कियों के असल औलिया जो थे, मसलन माँ बाप थे या चाचा दादा जो भी निकाह करके देने वाले थे, उनको पहले दे देते हैं, तो उनको भी खिताब होगा कि तुमने जो उसके शौहर से वसूल कर लिया है माल महर, तो वो जो महर है वो उसी लड़की का हक बनता है, तुम खुद अपने तसरुफ में न ले आओ बल्कि ये उसी लड़की को ही दे दो जी, खुशदिली के साथ अदा कर दो जी, ऐसा करो। तो ये पहला हुक्म दिया महर के बारे में, आतुन्निसा सदुकातिहिन्ना नहला। अब उसके बाद दूसरा हुक्म है, फ़इन तिबना लकुम अन शैइन मिन्हु नफ्सन फकुलूहु हनीअन मरीया, कि यानी अगर वो खुशी के साथ माफ़ कर देती हैं, तो इसमें आया कुछ उसमें से, यानी कुछ माफ़ कर दें, ठीक है, तो कुछ माफ़ करें तो उसका तो हुक्म तो वाज़ है, लेकिन अगर सारा ही वो माफ़ कर देती हैं फिर भी यही हुक्म है, तो उसको फरमाया खाओ मज़ेदार खुशगवार समझ कर, ये हुक्म आया है। या मसलन औरत ने कहा चलो मसलन मार कितना है, 50,000 है, तो उसमें से मैं आपको जो है 20,000 माफ़ करती हूँ, या कहती है मैं सारा ही माफ़ करती हूँ, ठीक है, फिर भी कोई हर्ज नहीं जी। और अगर खामद ने सारा दे ही दे दिया उसको, उसने कब्ज़ा ही कर लिया औरत ने, फिर आज ख़ुद अपनी मर्ज़ी से क्या है वो दे देती है उसको कि नहीं बस घर चलाओ तुम, ये पैसे मैं किधर अलग खाती हूँ, अब हम इकट्ठे हैं ये ले लो, बस मैंने कब्ज़ा करके तुम्हें हेबा कर दिया है, तो तब भी कोई हर्ज नहीं है। लेकिन इसमें लफ्ज़ इशार फरमाया फ़इन तिबना लकुम अन शैइन मिन्हु नफ्सन, दिल की खुशी के साथ, नफ्स की खुशी के साथ, उसका जी खुश हो तब है, लेकिन अगर वो मसलन किसी दबाव में आकर माफ़ करती है जी, जैसे लोग दबाव डाल देते हैं, या खामद उसके साथ मतलब ये पैसे तो दे दिए लेकिन हर वक्त जो है मुंह मरोड़ कर रहता है जी, और सही उसके साथ पेश नहीं आता है, तो वो बेचारी समझती है कि मैंने पैसे ले लिए हैं इस वजह से ये जो है ना मुझसे इराज़ करता है जी, इसलिए फिर मजबूरन जो है वो कहती मैंने माफ़ कर दिया, तो ये माफ़ करने से माफ़ नहीं होगा, क्योंकि तिबना का लफ्ज़ बता रहा है, उनका नफ्स राज़ी हो जाए सही तरीके से। तो फिर फरमाया फ़कुलूहु हनी अम मरिया, खाओ उसको हनी अम मरिया, लफ्ज़ कुरान में बोला गया है, तो हनी अन मरिया का आम तौर पर पुरानी उर्दू में और हमारे साथ जब यही माना करते थे रचता पचता, रचता पचता, लेकिन अब ये लफ्ज़ बहुत कम इस्तेमाल होता है, तो असल सही पूरा पूरा माना उसका समझ लेना चाहिए। तो हनिया उस खाने को कहते हैं जो लजीज हो और तबीयत इसको रगबत के साथ कबूल करे, और जो खाना हजम होकर बखूबी बदन का जुज बने और सेहत का सबब बने, ये होता है हनिया, बड़ी उम्दा और साफ़ है। और मरिया वो है जो खुशी से माफ़ किए हुए महर को ऐसा बतलाया गया, नहीं समझे, मरिया का भी यही माना है तकरीबन। तो मकसद ये है कि जो खुशी से माफ़ मार मार माफ़ किया गया हो तो उसको हनिया मरिया कहा गया, यानी मज़ेदार खुशज़ैका तबीयत को पसंद हो, बखूबी हजम हो। तो अब ज़ाहिर बात है अगर खुशी दिल से नहीं है, इसका उलट है, इसका बरअक्स है, तो ज़ाहिर है फिर इसके मफहूम भी ख़िलाफ़ बन जाएगा, मसलन खुशी दिल से नहीं है या जबर दबाव से उसे माफ़ करा लिया है, तो फिर ये भी ऐसे खाने की तरह बन जाएगा जो इंतहाई बद जायका हो जी, सेहत के लिए मुज़िर हो और तंदुरुस्ती को तबाह बर्बाद कर दे जी। तो इस वजह से कुरान ने अजीब अल्फाज इस्तेमाल फरमाए हैं, तो लिहाजा शाम तंग करके माफ़ कराना, दबाव डालकर माफ़ कराना, इससे माफ़ी हरगिज़ हरगिज़ नहीं होती, इसको क्या है खूब याद रखना चाहिए। और लोगों में आम तौर पर ये ऐसी बातें होती हैं, माफ़ करा लेते हैं जी, तंग करते रहते हैं माफ़ कर दे माफ़ कर दे माफ़ कर दे, ऐसा हरगिज़ नहीं करना चाहिए। तो इससे एक और मसला भी निकल आया कि इंसान जो है महर मुनासिब मुकर्रर करे, जो जिसकी अदायगी पर आसानी से कुदरत हो। आम तौर पर लोगों में ये है देना लेना तो है कुछ नहीं, ठीक है चलो जितने मुकर्रर कर ले लोगों को दिखाने के लिए कि हम 10 लाख मार देंगे, 20 लाख देंगे जी, इतने तोले सोना देंगे, फलां देंगे, लेकिन वो सिर्फ़ क्या है नमूद के लिए होता है, दिखावे के लिए होता है जी, लेकिन बाद में देते लेते कोई नहीं, पहले ही वो कहते हैं देना ही कोई नहीं, तो वैसे चलो शोशा कर ले, तो शोशा कर लेते हैं, हज़ारों लाखों मुकर्रर कर लेते हैं। तो असल ये है कि महर उतने मुकर्रर करे
जी जितना आसानी से अदा कर सके। तो मार का ज़्यादा होना कोई इज़्ज़त की चीज़ नहीं है जी, या कोई तक्वा की चीज़ नहीं है जी। हाँ, जो मुकर्रर किया वो देना तो ज़रूरी है, वो तो फिर वाजिब जो हो गया। पहले से इतना क्या है मुकर्रर करो कि आसानी हो अदायगी में। तो ये बहुत भारी मार मुकर्रर करना पसंदीदा नहीं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की से एक रिवायत है कि उन्होंने फ़रमाया कि ख़बरदार मार बढ़ा कर मत ठहराओ, ज़्यादा ना बढ़ाओ मरा, इसलिए कि अगर ये इज़्ज़त की बात होती दुनिया में और तक़वा की बात होती अल्लाह के नज़दीक, तो तुम्हारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके ज़्यादा मुस्तहिक थे। तो मुझको मालूम नहीं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी बीबी से निकाह किया हो या किसी साहबजादी का निकाह किया हो 12 ओकिया से ज़्यादा पर। तो ओकिया जो है 40 दिरहम की होती है जी, तो वो इतना ज़्यादा नहीं बनता है 12 ओकिया। तो इस वजह से महर कोई ज़्यादा मुकर्रर करना कोई इज़्ज़त की चीज़ नहीं है। तो इस वजह से मुनासिब ये है कि महर ही थोड़ा मुकर्रर किया जाए जितना अदायगी आसानी से हो सके। लेकिन अदायगी आसानी का मसला यही है कि हर एक मालदार का अपना अपना सरमाया का मसला है, कोई थोड़े माल वाला है, कोई ज़्यादा माल वाला है। तो ठीक है, अगर ज़्यादा मालदार है और आसानी से वो 5 लाख भी अदा कर सकता है, बेशक कर ले, ठीक है। लेकिन अगर गरीब आदमी है, उसके लिए अदा करना 5-10 हज़ार ही बड़ा मसला है, तो वो उतना ही मुकर्रर कर ले, 10 हज़ार कर ले, 5 हज़ार जी, 10 दिरहम से कम ना हो। बहरहाल इतना ज़रूर है 10 दिरहम चांदी जो है ना, चांदी के होता है दिरहम, तो वो इससे कम नहीं होना चाहिए। 10 दिरहम की मकदार मालूम करके, उसकी कीमत बाज़ार से मालूम करके, उससे कम ना हो, उससे ऊपर ऊपर हो। बहरहाल बाकी अपने वसअत के मुताबिक ज़्यादा भी रख सकते हैं, थोड़ा भी रख सकते हैं, लेकिन हमारे नज़दीक कम अज़ कम 10 दिरहम है। तो बहरहाल जो भी मुकर्रर किया जाए पूरा पूरा अदा कर दिया जाए। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस कुरान हुक्म पर सही से अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए, और इसी तरीके से अल्लाह ताला औरतों के हुकूक़ अदा करने की पूरी नसीब तौफीक नसीब फरमाए, और इस तरह बाकी भी तमाम हुकूक़ जो हमारे ज़िम्मा हैं अल्लाह ताला हम तौफीक दे कि हम पूरे पूरे अदा करने वाले बन जाएँ। आमीन। व आखिर दावाना अन अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।